इंडिया की फर्स्ट इलेक्ट्रिक सुपर बाइक। और भाई मैं अगर इसकी फीचर बताने पे आऊंगा ना तो आप आज ही पहुंच जाओगे इसको लेने। तो सबसे पहले भाई इसकी की बात करते हैं। तो देखो यार ऐसे कुछ गाड़ी की टाइप की इसकी कीज मिल जाती है। और भाई इसका ऑडोमीटर देखो यार कितना सेक्सी है भाई। कंप्लीट इसमें मतलब रेंज आपको पता चल जाती है कितनी भाई इसकी बैटरी लाइफ वगैरह है। और इसमें जीपीएस वगैरह का भी ऑप्शन कंप्लीट ही दे रखा है। और भाई इसका प्राइस मैं बताऊंगा ना आप हैरान हो जाओगे, सिर्फ 1.5 लाख रुपए में ये आपको बाइक मिल जाती है। और इसकी रेंज की बात करें तो 100 किलोमीटर तक आपकी इसकी रेंज है। 1 घंटे में ये 50 किलोमीटर आपकी चल जाएगी। और भाई कलर देखो इसका, ये अभी रेड कलर है, आपको ब्लैक ग्रे वगैरह 3-4 ऑप्शन और मिल जाते हैं। और भाई सीटिंग पोस्टर वगैरह देखो इसका, मतलब यार पूरा आपको सुपर बाइक वाली फीलिंग देता है। और इलेक्ट्रिक के साथ आपको मिल रहा है, कंपनी इसको वारंटी दे रही है 3 साल की। तो भाई ज्यादा देर मत करो, हमारे भाई RNK ऑटोज के यूट्यूब चैनल पे जाओ, कंप्लीट इसके बारे में वीडियो वहां पे आपको मिल जाएगी।